हेलो दोस्तों, माय यूट्यूब चैनल एन मैथ क्लास में आपका स्वागत है। आज के क्लास में हम आपको परमुटेशन और कॉम्बिनेशन का शुरुआत कर रहे हैं। तो इसमें कैसे कैसे सवाल पूछे आते हैं वो हम सारे सवाल को करेंगे। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, हम आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप समझाते हुए चलेंगे। अगर आप इस प्रकार के सारे वीडियो देख लेते हैं तो 100% परमुटेशन और कॉम्बिनेशन के सवाल को करने के लिए आप तैयार हैं। तो आइए अब हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम आपको परमुटेशन का जो बेसिक शब्द पे सवाल जो पूछे गए हैं उस प्रकार के हम सवाल को करते हैं। इसका क्या कॉन्सेप्ट होता है आप क्वेश्चंस देख लीजिए, 100% आपका एक बात क्लियर हो जाएगा। ये पहला सवाल है शब्द एक्स्ट्रा के अक्षरों से कितने अलग अलग तरीकों से क्रमबद्ध किया जा सकता है, ये ऑप्शन दिया गया। तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पर देखिए सबसे पहले जहां पर भी क्रमबद्ध कहेगा तो हमेशा आपको समझना है कि परमुटेशन यानी अरेंज करेगा उसको, वहां पर जो है परमुटेशन लगेगा। तो परमुटेशन क्या होता है, देखिए ये इसका फार्मूला होता है NPR। फार्मूला नहीं लगाना है, NPR मतलब क्या होता है, n विभिन्न वस्तुओं में से r विभिन्न वस्तुओं को चुनने का तरीका। यहाँ पर फार्मूला होता है फैक्टोरियल n बटा फैक्टोरियल n माइनस r। यहाँ पर देखिए फैक्टोरियल का सिंबल है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए फार्मूला जो है, आपको फार्मूला सवाल नहीं करना है। सवाल कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए कितना लीटर है, 1 2 3 4 5 है। इसको आप डायरेक्ट फैक्टोरियल में लिखिए। फैक्टोरियल कहता है, यहाँ पर जो है फैक्टोरियल लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है ये 5 है ना, तो 5 को रिवर्स करके 1 तक लिखना है यानी गुना के रूप में। तो 5 गुना 4 गुना 3 गुना 2 गुना 1 और सबको यहाँ पर गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 5 का 20 7 गुना 120। इस सवाल का जो आंसर हो जाएगा कितना हो जाएगा, 120। और ये जो है कुल इतना तरीका हो जाएगा। ये आपका जो है हम जब भी सवाल करेंगे इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। लेकिन आप कहेंगे सर फार्मूला का यूज करके बताइए उससे आता है कि नहीं, तो हम एक बार फार्मूला का यूज कर देते हैं। देखिए यहाँ पर जो है फार्मूला n, तो n क्या होता है, तो टोटल शब्द कितना है, 1 2 3 4 5। तो यहाँ पर लिखेंगे n की जगह पे 5 और p लिख देंगे। और r का मतलब होता है जो कितना शब्द बना रहे हैं, तो 5 शब्द का बना रहे हैं, तो यहाँ पर जिसको हम 5 लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर इसका फार्मूला होता है फैक्टोरियल 5 और बटा फैक्टोरियल 5 माइनस 5। तो यहाँ पर देखिएगा फैक्टोरियल 5 और बटा फैक्टोरियल 0। तो फैक्टोरियल का 0 का मान जो है परिभाषित है वो 1 होता है। तो यहाँ पर तो नीचे 1 लिखेंगे और ये जो है इसको उल्टा चलेंगे, 5 गुना 4 गुना 3 गुना 2 गुना 1 और बट्टा यहाँ पर 1। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो ये 120 आंसर आ जाएगा। आप इस तरीके से फार्मूला भी लगाएंगे तो आपका आंसर समान आएगा। क्या ये बात आप समझ गए होंगे। अगला सवाल, ये दूसरा नंबर है, आइए इसको हम बनाते हैं। सवाल है शब्द बिहार के अक्षरों से कितने ऐसे शब्द अक्षर समूह बन सकते हैं जिससे स्वर हमेशा साथ रहे। अब यहाँ पर दो प्रकार के सवाल बनते हैं, एक स्वर साथ रहे और एक स्वर साथ न रहे। यानी कि साथ रहेगा तो कुल कितना तरीका होगा, साथ नहीं रहेगा तो कुल कितना तरीका होगा। आइए समझते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप इस लेटर को लिख लेते हैं, यहाँ पर बिहार BIHAR। यहाँ पर कहा है कि स्वर हमेशा साथ रहे। तो सबसे पहले इसमें देखिए स्वर कितना है, कौन कौन स्वर है। तो वॉवेल जो होगा यहाँ पर देखिए ये I है और ये कॉमा ये A है। तो कुल जो है इसमें वॉवेल कितना है, तो इसमें कुल जो वॉवेल है वह 2 है, ठीक है ना। तो बाकी जो है कॉन्सोनेंट कितना हो गया, तो यहाँ पर देखिए ये B है, ये कॉन्सोनेंट है, ये H है और ये R है। तो इसमें जो है कॉन्सोनेंट कितना आ गया, 3 आ गया। अब आपको यही बात आपको समझना है कि कौन साथ में रह रहा है, स्वर साथ में कह रहा है एक साथ रहे या कॉन्सोनेंट। तो जिसको साथ में कहेगा ना उसको 1 यूनिट मानना है, 1 मानना है। ये 11th में आप पढ़े होंगे, उसको 1 मानना है, ठीक है ना। तो कह रहा है कि स्वर साथ में रहे, किसको साथ में करा यही फोकस करना है। अगर कॉन्सोनेंट कहता साथ में रहे तो इसको 1 मानते इसमें जोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ पर कह रहा स्वर साथ में रहे, तो स्वर इसको हम मानेंगे 1 यूनिट। क्या मानेंगे, 1 यूनिट। और 1 इसमें जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका 4 आ जाएगा। तो कुल तरीका क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिएगा कुल तरीका जो हो जाएगा। तो सबसे पहले वॉवेल साथ में कहा है तो ये 1 और 3, तो फैक्टोरियल जो है ये 4 तरीका से आपस में अरेंज होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर कह रहा है ये साथ में है तो वॉवेल भी तो आपस में अरेंज होगा। यानी पहले A हो सकता है फिर I होगा, या पहले I हो सकता है फिर A होगा। तो आपस में तो ये 2 है, तो फैक्टोरियल 2 तरीके से आपस में ये आपका अरेंज होगा और यही आपका आंसर आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे
तो यहाँ पर देखिए इसका तुमको आंसर पता है, 24 गुना 48 होता है, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा? तो फैक्टोरियल को तोड़िए, तो 4 गुना, ये 4 गुना 3 गुना 2 गुना 1, और इसको रिवर्स लिखेंगे 2 गुना 1। अब इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा? 4 तिहाई 12 गुना 24 गुना 48, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है ना, यहाँ पर इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका, ये पहला हो जाएगा। यहाँ पर जो है देखिए, ये जो है ये फैक्टोरियल लिखने का तरीका है। फैक्टोरियल दो तरीके से हम लिखते हैं, फैक्टोरियल एन और यहाँ पर फैक्टोरियल ये आपका, ये फैक्टोरियल इस तरीके से भी लिखते हैं, इस तरीके से। ठीक है ना, ये फैक्टोरियल लिखने का तरीका है। यहाँ पर एक बात और ध्यान दीजिएगा कि फैक्टोरियल 0 का मान जो होता है वह 1 होता है, इस बात को आप ध्यान से रखिएगा। ठीक है ना। अगला सवाल, ये तीसरा नंबर है, आइए इसको बनाते हैं। सवाल है शब्द एडजस्ट के, अगला सवाल ये तीसरा नंबर है, आइए इसको बनाते हैं। सवाल है शब्द एडजस्ट के अक्षर कितने विभिन्न प्रकार से क्रमबद्ध किए जा सकते हैं ताकि स्वर एक साथ नहीं रहे। इससे पहले हम स्वर एक साथ रहे इस सवाल कर चुके हैं, इसमें अब स्वर साथ नहीं रहे, तो इसके लिए सबसे पहले आपको स्वर एक साथ रहे उसको निकालना है और टोटल में से घटा देना है। ठीक है ना, डायरेक्ट नहीं निकलता है। तो देखिए यहाँ पर पहले शब्द गिनिए, 1 2 3 4 5 6। ठीक है ना, तो यहाँ पर जो एडजस्ट लिखा हुआ पर एक बार लिख लेते हैं, ये एडजस्ट है। ठीक है ना, तो यहाँ पर जो कुल जो है शब्द इसमें कितने हैं? तो ये 6 है। ठीक है ना, तो टोटल जो है इसको कुल तरीका, यहाँ पर कुल जो है कुल तरीका यानी कुल वे कितना होगा इसका? तो यहाँ पर देखिए फैक्टोरियल 6 लिखेंगे। ठीक है ना, अब फैक्टोरियल 6 का मान कितना होता है? तो सबसे पहले हम 5 तक 120 होता है और 6 से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? यहाँ पर यानी ये 12 छक 72 यानी कि 720 हो जाएगा। ये कैसे लिखे हैं? इसको रिवर्स लिखिए, यानी 6 गुना 5 गुना 4 गुना 3 गुना 2 गुना 1, और लिख करके इसको सब गुना कीजिएगा तो आ जाएगा कितना? यह 720 आ जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर इसमें जो है ये वॉवेल कौन कौन है? तो वॉवेल जो है यहाँ पर ये कौन कौन है देखिए, तो वॉवेल ए है, उसके बाद यू है। ठीक है ना, 2 है, तो वॉवेल जो है यहाँ पर 2 है। तो ये जो है पहले हम एक साथ स्वर निकालते हैं, तो आपको हम बताया है जब एक साथ स्वर निकालते हैं तो उसको 1 यूनिट मानते हैं। तो इसको हम सभी को 1 मानेंगे, ये सभी को कितना मानेंगे? 1, और बाकी जो कॉन्सोनेंट कितना हो जाएगा? ये 4। तो बताइए ये एक साथ रहा है तो इसको 1 और 4 में जोड़ेंगे कितना होगा? 5। तो बताइए यहाँ पर जब साथ रहे यानी कि स्वर, ये स्वर साथ रहे तो कुल कितना तरीका हो जाएगा? 7 रहे। तो यहाँ पर देखिए 4 और 1 5, फैक्टोरियल 5, और यहाँ पर ये जो वॉवेल 2 है वो आपस में तो इंटरचेंज होगा ना, तो 2 तरीका यहाँ पर भी बन सकता है। तो ये जो है 2 तरीका। ठीक है ना, अब यहाँ पर 5 को तोड़ेंगे तो ये इसका मान 120 होता है, अभी तक हम देखे हुए हैं। ठीक है ना, इसको तोड़ेंगे तो 5 गुना 4 गुना 3 गुना 2। ठीक है ना, 5 का 20 63 गुना 120, और यहाँ पर ये 2 गुना 1 तो 2 हो जाएगा, और यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा? 12 गुना 24 यानी कि 240। जब बताइए यहाँ पर इसमें जो है 720 में स्वर और कॉन्सोनेंट दोनों साथ में है, यहाँ पर केवल स्वर साथ में है, तो स्वर साथ वाला घटा लेंगे टोटल में से, तो क्या यानी सिर्फ कॉन्सोनेंट वाला नहीं बच जाएगा? तो यहाँ पर जो है ये हम लिखेंगे, देखिए यहाँ पर तो क्या करा है? स्वर साथ नहीं रहे, यहाँ पर स्वर साथ नहीं रहे। इसके लिए क्या तरीका हो जाएगा? देखिए टोटल कितना है? 720 में से ये जो है 240 घटा लेंगे। आपको ऐसा ही करना पड़ेगा, दूसरा कोई तरीका नहीं है। ठीक है, बस आपका कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए। देखिए 12 में से 4 गया तो 8, और यहाँ पर कितना हो जाएगा? ये 6 में से 2 गया तो 4, और ये 480 तरीका ये होगा। ये ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पर ये बी हो जाएगा। क्या ये बात आप समझ गए होंगे? अगला सवाल ये चौथा नंबर है, आइए इसको बनाते हैं। सवाल है रोमौर शब्द के अक्षरों को कितने अलग अलग तरीकों से क्रमबद्ध किया जा सकता है? ये ऑप्शन दिया गया, तो कैसे बनाएंगे? यहाँ पर सबसे पहले शब्द को लिखिए, ये जो कितना शब्द है तो ये 2 2 4 2 6 है, तो यहाँ पर जो है रोमौर जो है ये लिखा हुआ है। तो टोटल जो शब्द कितना है? ये 6 है। तो इसको जो कुल यानी कि तरीका निकालने का क्या नियम है देखिए, तो इसका कुल तरीका, तो कुल जो तरीका होगा, कुल तरीका, ठीक है ना, या टोटल वे
तो सबसे पहले फैक्टोरियल 6 को आप लिख दीजिए, ठीक है ना। यहाँ पर फैक्टोरियल 6 को हम लिख दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर कोई कॉमन भी है क्या, तो कॉमन देखिए यहाँ पर u कितना बार है, तो 1 और 2, u 2 बार है। जितना बार कॉमन आएगा उसको उतना फैक्टोरियल से डिवाइड करना है, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पर देखिए 2 u जो है 2 बार है, ठीक है। उसके बाद और कोई है क्या, तो यहाँ पर देखिए ये r 2 बार है, यहाँ पर भी r है, यहाँ पर भी r है। तो ये जो है आपका 2 बार ये यहाँ पर फैक्टोरियल 2 तरीके से यह क्या होगा, ये अरेंज होगा। तो बताइए यहाँ पर अब जो है ये तरीका मेरा हो गया है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहला काम, टोटल शब्द कितना है तो लिख दिए फैक्टोरियल के रूप में। अब कॉमन कौन कौन है तो उसको हम नीचे लिख देंगे। कॉमन जितना भी होगा उसको फैक्टोरियल के रूप में लिख देंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए इसको तोड़ेंगे तो 6 गुना 5 गुना 4 गुना 3 गुना 2 गुना 1, और यहाँ पर देखिए ये 2 गुना 1 और ये 2 गुना ये 1, तो इससे ये कट गया, ठीक है ना। ये इसको काटेंगे 2 से तो ये 2 हो जाएगा, ठीक है। 5 दूना 10 और 6 त्रिक 18, यानी कि यह 180 जो है यह तरीका होगा इसको लिखने का। यहाँ पर ये ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या समझे, पहले टोटल शब्द को लिखना है, कौन कौन लेटर रिपीट कर रहा है कितना बार उसको बट्टा के रूप में और उतना ही फैक्टोरियल के रूप में लिख करके डिवाइड करना है और उसको बाकी सॉल्व कर लेना है। क्या ये बात आप समझ पा रहे हैं। अगला सवाल ये 5वां नंबर है, आइए इसको हम बनाते हैं। अगला सवाल ये 5वां नंबर है, आइए इसको हम बनाते हैं। सवाल है स्वरों को हर बार साथ साथ रखते हुए शब्द सॉफ्टवेयर के अक्षरों को कितने अलग अलग प्रकार से क्रमबद्ध किया सकता है। ये IBPS बैंक के एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पर देखिएगा पहले कह रहा है स्वर को हर बार साथ में आना चाहिए, यहाँ पर ठीक है ना, साथ में आए। तो देखिए सबसे पहले आप क्या कीजिए, यहाँ पर सॉफ्टवेयर जो लिखिए, यहाँ पर ये जो सॉफ्टवेयर है देखिए यहाँ पर ये जो है ये जो है आपका सॉफ्टवेयर जो है यहाँ पर देखिए सॉफ्टवेयर पहले हम एक बार लिख लिए हैं। अब यहाँ पर टोटल जो है इसमें लेटर कितने हैं तो देखिए यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8, तो टोटल जो इसमें लेटर है कितने हैं 8 है। उसके बाद इसमें कह रहा है कि स्वर जो है एक साथ है, तो स्वर कौन कौन है, तो यहाँ पर देखिएगा वॉवेल जो होगा आपका ओ होगा, ए होगा और ई होगा, तो कुल कितना है तो ये 3 है, ठीक है ना। बाकी जो कॉन्सोनेंट हो जाएगा यानी 3 वॉवेल है, टोटल 8 है, तो इसमें से कॉन्सोनेंट कितना हो जाएगा 5। अब कह रहा है यहाँ पर जो हर बार, ये तो सवाल हम बता चुके हैं, तो यहाँ पर क्या करेंगे सबसे पहले ये जो है फैक्टोरियल यहाँ पर वॉवेल को साथ में करा दे, इसको 1 यूनिट मानेंगे, कितना मानेंगे 1, और इसमें जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 6, तो यहाँ पर लिखेंगे फैक्टोरियल 6। और ये जो है 3 जो है ये आपस में तो इंटरचेंज होगा ना, तो ये फैक्टोरियल 3 तरीका से, कितना तरीका से फैक्टोरियल 3 तरीका से, और बट्टा। अब यहाँ पर देखिए कोई कॉमन भी है क्या, तो यहाँ पर देखिए ये जो आपका सॉफ्टवेयर, तो यहाँ पर कोई कॉमन नहीं है। जब कोई कॉमन नहीं होगा तो इसको हल कर लेंगे, तो यहाँ पर देखिए तब इसको बट्टा में नहीं देंगे, डायरेक्ट इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर इसका जो होता है इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा आपका कितना 720 और ये गुना और ये 6, तो गुना कर देंगे 0 6 दूना 12 7 6 42 1 43, ये इस सवाल का आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए कितना 43 20, ये ऑप्शन जो है ये बी हो जाएगा। और बहुत ही आसान सवाल है, आप सिर्फ देखने में लगता है जो सवाल भारी है, लेकिन जब आप बनाएंगे तो 100% आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर सवाल इसमें 3 तरीके से पूछ जाएंगे। सबसे पहला टोटल कुल कितना तरीका होगा, दूसरा स्वर एक साथ हो, कॉन्सोनेंट एक साथ हो, या स्वर एक साथ न हो, ठीक है 2 तरीका, और तीसरा आपको जो होगा कॉमन वाला टोटल लेटर को लिखना है और जो कॉमन आएगा उसको से डिवाइड कर देना है, तो वो कुल तरीका हो जाएगा। तो आज का वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। आज के लिए तक जय हिंद जय भारत, और कमेंट तो करना ही करना है।